गुंडागर्दी की बात हमसे मत कर बेटा, क्योंकि हमने उनको भी धोया है जो कहा करते थे हम वहां खड़े होते हैं जहां मैटर बड़े होते हैं। और सुन, गुंडागर्दी तो बच्चे दिखाते हैं, हम तो गुंडों को अपने आप से बचाते हैं। तू अभी इस मैदान में नया है बेटा, हमने खेल पुराने खेले हैं, जिनके बल पर तू गर्मी दिखाता है वो अपने ही झेले हैं।